तो ये है वंदे भारत का ब्रेकफास्ट जो मुझे मिला है। देखते हैं क्या है, चलिए। तो ये मिला है फ्रेंच फ्राइज और 2 कटलेट है और इसमें ब्रेड है। 2 ब्रेड मिला है और इसके साथ जैम भी मिला है। और ये है मफ़िन केक। उसके बाद ये और एक ये मिला है, चाय है ड्राई। इसमें इंस्टेंट चाय पानी में घोलो और पी लो। देखिए ये सब मुझे मिला है ब्रेकफास्ट में। तो मैं इसे एंजॉय करते करते जा रही हूँ अपने घर। ओके बाय।